अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं ज़ुएब और आप देख रहे हैं ज़ुएब वेब टेक्निकल पेज। जैसे कि आपने फोटो पहले देख ही चुकी होगी, आपको आइडिया तो हो गया होगा आज की हमारी फोटो एडिटिंग ट्यूटोरियल के स्टेप पे। फिर इसलिए हम बगैर अपना टाइम वेस्ट किए अब चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे। सो गाइस, अब हम आ चुके हैं अपनी पिक्सआर्ट में और हमने बैकग्राउंड अपना सेलेक्ट कर दिए जो भी हमें लेने हैं। और इसमें अब नीचे वाले जो ऑप्शन है हम इसे आगे करके ड्रा में जाएंगे और इसमें ये प्लस आइकन है, ये फोटो वाला है, इससे प्लस करेंगे और स्टिकर में जाएंगे। स्टिकर में जाने के बाद हमारे जो भी हमने पिक्स स्टिकर काटे हैं वो आपके पास सबके सब बैकग्राउंड आ जाएंगे। और अगर आपको ये वाले काटने नहीं आता तो मैं आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो वीडियो देख के आपको स्टिकर काट सकते हैं। हमें सबसे पहले ये वाली अपना मॉडल ले लेने। मॉडल को आप अपनी फोटो में सिलेक्ट कर लगाना है। लगाने के लिए हमें ये वाला जो ऑप्शन है इस ऑप्शन पे जाना है, आगे थ्री डॉट पे जाना है, ये ट्रांसफॉर्म है, इस पर चला जाना है ट्रांसफॉर्म में। अभी जाके अभी देखें, अभी इसे यहाँ पर लगा देना है। अभी देखें हमारा मॉडल सेलेक्ट हो चुका है। अभी हमें फिर दोबारा जाना है, लेयर पे जाना है, यहाँ पर एम्प्टी लेयर ले लेनी है। एम्प्टी ले लेने के बाद अब फिर हमें ये प्लस वाली जो हमारी फोटो वाला आइकन है उसमें चला जाना है, स्टिकर पे जाना है और हमें ये वाली पीएनजी ले लेनी है। इस पीएनजी का लिंक मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जितनी भी पीएनजी यूज होंगी सबका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखें फ्रेंड, अब हमने हमारी फोटो तो लग चुकी है पीएनजी इसके ऊपर, लेकिन देखें अभी बुरी लग रही है, ऐसे लग रहा है जैसे फेक है। अब इसके लिए हमें सिलेक्ट कर देना है और पहले ऊपर वाली जो हमने लेयर ली है इसे नीचे ले आनी है। अब देखें फ्रेंड, जैसे लग रहा है कि हमारा मॉडल के ऊपर आके बैठे हैं। अभी हमें फिर ये प्लस वाले आइकन पे जाने हैं, एम्प्टी लेयर ले लेनी है। एम्प्टी लेयर रहने के बाद फिर ये प्लस फोटो वाले आइकन पे क्लिक करना है, स्टिकर पे जाके हमें ये वाली पीएनजी ले लेनी है। इसमें सारे बार्डर हैं आगे जैसे उड़ रहे हैं। हमें देखें ये लेने के बाद फिर हमें ये लेयर पे जाने, लेयर इस लेयर पे ट्रांसफर में चला जाने और ये वाली लेयर देखें हमारी अब पीछे आ गई है। अब देखें हमारी जैसे लग रहा है कि ये फेक लग रहे हैं, लेकिन हमें फिर वही पहले की तरह ये हमारे अपने मॉडल वाली लेयर को सबसे ऊपर ले आएंगे। देखें फ्रेंड, अब मॉडल को ऊपर ले आए हैं तो ये जितने भी कबूतर वगैरह है जो भी थे वो सब के सब आपके पीछे चले गए। अब देखिए हमारी पिक्सआर्ट की फोटो एडिटिंग तैयार हो चुकी है। अब हमें इसी फोटो को अपने लाइट रूम में ओपन करेंगे, इसलिए हमें थ्री डॉट पे क्लिक करके इसे सेव कर देने और अब चलते हैं अपनी पिक्सआर्ट पे। सो फ्रेंड, अब आप आ चुके हैं अपनी लाइट रूम में और अब नीचे वाले जो ऑप्शन है इसे इसमें से जाना है हमें लाइट में। पहले सबसे पहले जाना है, इसका एक्सपोजर थोड़ा सा बढ़ा देना है, पहले एक्सपोजर बढ़ाना है, बस और बढ़ा देते हैं हम। कंट्रास्ट थोड़ी सी डाल देते हैं, हाई रेट थोड़ी सी बढ़ानी है, इसका शेडो कम कर देना है, इसकी वाइट को भी बढ़ानी नहीं है और इसके ब्लैक को भी बढ़ा दें। इसके बाद ये नीचे वाले ऑप्शन के अगले ऑप्शन में जाना है, टेम्परेचर पे, ये मिक्स पे जाना है, या आगे हमें येलो कलर ले लेना है। येलो कलर के सैचुरेशन को कम कर देना है और ह्यूमिलेंस को बढ़ा देना है। इसमें आपकी फेस इसके साथ आपकी फेस में ग्लो आ जाएगी। देखें हमारी पहले फोटो कुछ इस तरह की थी, अब हमारी ग्लो इस तरह हो गई है। अब इसके आगे वाले ऑप्शन पे जाना है, हमें सिर्फ थोड़ी सी क्लैरिटी डालनी है और इसकी विगनेस को थोड़ा सा कम कर देना है ये, और नीचे करके थोड़ी सी हाईलाइट को भी कर देना है। और इसके बाद इसके अगले ऑप्शन में जाना है, हमें थोड़ी सी शार्पनेस डालनी है, थोड़ी सी डिटेल डालनी है, कलर रोटेशन डालनी है। सो गाइज, अब हमारी फोटो तैयार हो चुकी है। पहले देखिए हमारी लाइट रूम पिक्सआर्ट में हमारी फोटो पहले ऐसी थी और अब हमने लाइट रूम में थोड़ी सी रिटचिंग की है, थोड़ी सी मामूली सी। और आप चेक करें हमारी फोटो कुछ इस तरह की तैयार हो चुकी है। अब हमें थ्री शेयर पे जाके अब इसे सेव कर लेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलें।